नमस्कार। बदलते मौसम, विशेषकर सर्दी के दिनों में सर्दी, जुकाम, बुखार, गले में खराश आम बात हो जाती है। इसके लिए चाय जो पीते हैं उसमें थोड़ा सा परिवर्तन करके वो चाय पी ली जाए तो जल्द आराम मिलने वाला रहता है। थोड़ी सी चाय की पत्ती डालें, मतलब जितने एक कप में आप डालते हैं उससे चौथाई चम्मच डालें। चाय की पत्ती, अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, इन सबको उबाल के कप में छान लें और उसके बाद में इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ करके घूंट घूंट करके पिएं। दिन में कम से कम 3 बार सेवन करें इसका, बहुत राहत मिलने वाली रहती है। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मस्त रहें। थैंक यू।